आइए प्रपोज करते इस लेडी को। ए मिस, चलती है क्या 9 से 12? जब ऐसा कोई छोटा बच्चा स्कूल में टीचर को भी लाइन मारे तो आप उसे बोलते हैं आ मिस। आजकल छोटे छोटे बच्चे के बहुत गंदे नजर होते हैं, 12 ईयर्स वाला भी। तो यहां देखिए, ए मिस, चलती है क्या 9 से 12, यानी रॉन्ग, नॉट एज इट शुड बी, फॉल्टी। टीचर का तो रिगार्ड करो, तो यहां कहेंगे गलत, अनुचित, त्रुटिपूर्ण।